तो सुजुकी डिज़ायर का फर्स्ट लुक जो है वो आप देख सकते हो। यहाँ पे कुछ इस तरह का मिलने वाला है एंड ये काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है होंडा अमित से। स्लिक हेडलैम्प्स के डिज़ाइन मिल जाते हैं और वहीं अगर रेयर की बात करें तो यहाँ पे कुछ इस तरह की दिखती है एंड टेललाइट्स कंप्लीटली एलईडी में मिलते हैं। जैसे कि डिज़ाइन लैंग्वेज पे काफ़ी काम किया है मारुति ने इस बार, तो ये सिर्फ साइड से ही पुरानी डिज़ायर लग रही है। बाकी आप कहीं से भी इसको नहीं पहचान सकते कि ये ओल्ड डिज़ायर है। अलावा इसके डिज़ाइन जो हैं वो भी चेंज हुए हैं एंड अब ये गाड़ी काफ़ी स्टाइलिश एंड बोल्ड लग रही है। बाकी अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना कमेंट में, और हाँ, इसकी कंप्लीट रिव्यू वीडियो आपको 12 नवंबर को देखने को मिल जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।